बहुत कैंट लग गया धक्का ना मारी मैंने भाई मैं कह रहा कि तीन बहुत 10 साल बाद मेरे ख्याल फिल्म आ रही है फिर तो बहुत वेट से कि 2 भी बहुत दब के देखी है हूं 3 तो सारे ने तैयार है बहुत बढ़िया लग गया देख चुके हैं आप बहुत भाई देख चुके हैं हूं अल्टीमेट ट्रेलर गुड म्यूजिक गुड एक्टिंग एज ऑलवेज बट वेरी गुड वेटिंग फॉर द मूवी बहुत अच्छा ट्रेलर है और बहुत एक्साइटिंग मूवी होएगी हम जरूर देखने आएंगे नीरू बाजवा जी नु पुलिस की लुक के विच देखना कितना बढ़िया लगता है बहुत एक्साइटिंग बहुत अच्छा वो कोई भी कैरेक्टर प्ले करती है तो उसके साथ जस्टिस करती है पूरा द मोस्ट पॉपुलर एक्टर दैट एक्टर इज द बेस्ट एंड द हीरो इज द मोस्ट पॉपुलर इन इंडियन पंजाबी इंडस्ट्रीज एंड बॉलीवुड काफी अच्छा करैक्टर है मैम दा फेवरेट ने साडे फेवरेट ने ओना दे गाने किने के सुनदे लगभग सारे सुने होया झूरी अट जट दी ही नी तेरे तोरेगा हट दी नी हाय जट्टी ए पंजाब दी जूलियट जट दी नी तेरे तो निगाह हट दी नी सो ये गाना जी जरा कि बड़ा ही वायरल हो रहा है बहुत चल रहा है फाइनली फिल्म का ट्रेलर जट एंड जूलियट 3 रिलीज़ हो चुका है अगर तुम नहीं देखा तो जरूर देखो तुम देख रहे हो जी पंजाब प्लस टीवी मैं आकांक्षा सोडिया आई होप तुम सारे चंगे होवोंगे फिल्म रिलीज़ होने जा रही है जी जट एंड जूलियट 3 रिटन एंड डायरेक्टेड बाय जगदीप सिद्धू फिर खुतियां पैणगियां 27 जून नू यानी कि 27 जून नू मोस्ट अवेटेड पंजाबी फ्रेंचाइज ऑफ फिल्म्स जट एंड जूलियट पार्ट 3 रिलीज़ होने जा रही है और ट्रेलर रिलीज़ हो चुका है तो आओ जानते हैं जी पब्लिक तो की कहना कि पब्लिक जनता है जनार्दन है तो देखते हैं पब्लिक का की कहना है इस ट्रेलर बारे जट एंड जूलियट 3 का ट्रेलर किमें लगे थानू बहुत कैंट लगे धक्का ना मारी मैंने भाई मैं कह रहा कि तीन बहुत 10 साल बाद मेरे ख्याल फिल्म आ रही है फिर तो बहुत वेट से कि 2 भी बहुत दब के देखी है हूँ 3 तो सारे ने तैयार है तैयार हैगा सी ते डंगर ते डूबने का कितना का वेट है मैं कहना सी ता वेट कर करके थक गए दुसांझा वाले जी ते से बहुत बड़े फैन आ ऐसे तो देखना चाहते फिर तो एक बार जट एंड जूलियट 3 जिदा जट एंड जूलियट ने जट एंड जूलियट 2 ने रिकॉर्ड तोड़े सी जट एंड जूलियट 3 सारे रिकॉर्ड तोड़ूगा पसंद आई सी जट एंड जूलियट पहले जी काफ़ी पसंद आई नए नए फिल्में आ रही हैं ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਕ ਫੈਨ ਹੋ ਹੈਗੇ ਫੈਨ ਹੈਗੇ ਮੈਮ ਦੇ ਪਰ ਦਲਜੀਤ ਸਰ ਦੀ ਰੀਸ ਨਹੀਂ ਦਸਾਂਝਾ ਵਾਲੀ ਦੀ ਰੀਸ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਸ਼ੈਂਪੀ ਦੇ ਡੈਡੀ ਦੇ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕ ਬੇਟਾ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦਾ ਇੱਕ ਚਾਂਚਾ ਤਰੇ ਚਾਂਚਾ ਨਹੀਂ ਐਤਕੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪਾਪਾ ਜੀ ਨੇ ਖੁਦ ਮਾਰੇ ਰਾਜਾ ਪਾਪਾ ਦੀ ਡੱਡੀ ਸ਼ੈਂਪੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਐਤਕੀ ਪਾਪਾ ਨੇ ਖੁਦ ਮਾਰਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ੈਂਪੀ ਕਿਤੇ ਗਲਤ ਹੈ ਡੰਗਰ ਤੇ ਡੂਮਣੇ ਦਾ ਸਾਡੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਜਾ ਤੇ ਫਤਿਹ ਆਪਾਂ ਜੱਟਾਂ ਜੁਲੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਇਸ ਕੈਰੈਕਟਰ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵੇਟ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੇਟ ਹੈ ਇਹਦਾ ਉਹ ਡਾਇਲੌਗ ਤਾਂ ਸੁਣਾ ਦੋ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦੇ ਇੱਕ ਚਾਂਟਾ ਦੋ ਚਾਂਟੇ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦੇ ਇੱਕ ਚਾਂਟਾ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦੋ ਚਾਂਟੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਅਲਟੀਮੇਟ ਟ੍ਰੇਲਰ ਗੁੱਡ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਗੁੱਡ ਐਕਟਿੰਗ ਐਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਬਟ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵੇਟਿੰਗ ਫॉर द मूवी ਅੱਛਾ ਇਹ ਫਿਲਮ 27 ਜੂਨ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਬੜਾ ਬੇਸਬਰੀ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਫਾਈਨਲੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਲਗਭਗ 10 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਪਾਰਟ 3 ਆਇਆ ਹੈ ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵੇਟ ਹੈ ਡੰਗਰ ਦੇ ਡੂਮਣੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਡੰਗਰ ਐਂਡ ਡੂਮਣਾ ਇਜ਼ ਬੈਕ ਇਹ ਤਾਂ ਦੇਖੋ 27 ਜੂਨ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਾਂਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਬਸ ਆਫਿਸ ਖਤਮ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਸਟ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਾ ਸੀਗਾ ਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਯਾਰ ਦਿਲਜੀਤ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਟ੍ਰੇਲਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਮੂਵੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਅਸੀਂ ਜੰਮੂ ਤੋਂ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬੀ ਮੂਵੀ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਈਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਗ੍ਰਾਂ ਦਾ ਇਦਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਬਣਦੀ ਹੈ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬੈਠ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦਾ ਫੈਮਲੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਕਲਚਰ ਹੈ ਪਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਮੂਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਫੈਮਲੀ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਦੇਖ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵੇਟ ਹੈ ਡੰਗਰ ਤੇ ਡੂਮਣੇ ਦਾ ਡੰਗਰ ਤੇ ਡੂਮਣੇ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੇਟ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਵੇਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ 3 ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ ਪਰ ਇਹ ਫਿਲਮ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਹੈ ਸਭ ਦੀ ਫੇਵਰੇਟ ਹੈ ਔਰ ਇਸਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮੂਵੀਜ਼ 'ਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਇਸ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਨੇ ਅੱਛਾ ਗਾਣਾ ਕਿਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਜੂਲੀ ਅੱਟ ਜੱਟ ਦੀ ਨੀ ਤੇ ਗਾਣਾ ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਘੈਂਟ ਆ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਦਿਲਜੀਤ ਭਾਈ ਦੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗਾਣੇ ਗਲੋਬਲ ਨੇ ਇਹਦੀ ਸਟੋਰੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟੌਪ ਹੋਊਗੀ ਸ਼ੈਂਪੀ ਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਲੌਗ ਸੀਗਾ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦੇ ਇੱਕ ਚਾਂਟਾ ਰਾਜਾ ਬੇਟਾ ਦੇ ਦੋ ਚਾਂਟੇ ਉਹ ਡਾਇਲੌਗ ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਪੂਰਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰਿਆ ਜੀ ਜੱਟਾਂ ਜੁਲੇਟ 3 ਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਉਹ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ ਫਿਲਮ ਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖ ਕੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਏਗਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬੜੀਆ ਥਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਤਗੜਾ ਥਾ ਹੈਗਾ ਅਸਾ ਅੱਛਾ ਸਾ ਲਗਾ ਥਾ ਦਿਲ ਕੋ ਐ ਕਿ ਹਮੇ ਝੁਲ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਚਨੇ ਕਾ ਮਨ ਕਰ ਰਹਾ ਥਾ ਅੱਛਾ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੂਲੀਅਟ 1 ਦੇਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ 2 ਦੇਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਪਾਰ ਦੇਖੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਦੋਨੋਂ ਦੇਖੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਡੰਗਰ ਤੇ ਡੂਮਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਡੰਗਰ ਤੇ ਡੂਮਣਾ ਇਜ਼ ਬੈਕ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵੇਟ ਹੈ ਇਸ ਜੋੜੀ ਦਾ 27 ਜੂਨ ਨੂੰ ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ
मुझे लगता है अच्छा खासा वेट है, अच्छा खासा करेंगे, बहुत सारे लोग देखेंगे जितना मुझे लगता है। कितना लग गया ट्रेलर तुम्हें? बहुत अच्छा ट्रेलर है और बहुत एक्साइटिंग मूवी होएगी, हम जरूर देखने आएंगे। 27 जून में फिल्म रिलीज होने जा रही है, पार्ट 1 ते पार्ट 2 देखा है जट एंड जूलियट का? देखा हुआ है, पार्ट 1 पार्ट 2 देखा है, बहुत अच्छा। कितना एंजॉय किया सी कॉमेडी नु, हंसे मजाक? बहुत ज़्यादा किया था, बहुत ज़्यादा। नीरू बाजवा जी जो छपट्टन ने, यानी कि पुलिस वाले का किरदार उन्होंने 2 के भी निभाया, ये भी छपट्टन ही पुलिस वाले के किरदार निभाने ने। नीरू बाजवा जी पुलिस की लुक के देखना कितना वधिया लगता है? बहुत एक्साइटिंग, बहुत अच्छा। वो कोई भी करैक्टर प्ले करती है तो उसके साथ जस्टिस करती है पूरा। अच्छा, एक डायलॉग सिगा राजा बेटा दे, एक चांटा राजा बेटा दे, दो चांटे, ये तो शैम्पी के डैडी खुद राजा बेटा के चांटे लगा रहे हैं, सो की लगता है इस फिल्म के हादसा कितना होएगा? आई थिंक जब मूवी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा हम एक्साइटेड है मूवी देखने के लिए। कॉमेडी कितनी होगी की लगता है फिल्म? मेरे को लगता है लास्ट टाइम से डबल होगी। इस बार ही जैस्मिन बाजवा जी, अगर तुम उन्होंने वैब सीरीज देखी, एक बहुत फेमस फेस ने, वो भी जैस्मिन बाजवा जी, वो भी आ रहे हैं ये, मतलब उन्होंने भी एक तरीके का ट्राइंगल होने वाला है, सो की लगता है कि इस बार पंगे पैणगे कि लव स्टोरी स्मूथ जाएगी? थोड़ा बहुत तो ट्विस्ट तो होगा, लेकिन मुझे लगता है पहले से ज़्यादा बेटर होगा। अच्छा, म्यूजिक कितना लग गया फिल्म दा, ट्रेलर दा? तू जूलियट जट दी नी तेरे, ये गाना कितना लग गया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बढ़िया लग गया जी, बहुत सोहना लग गया जी। पार्ट 1 पार्ट 2 देखी हुई है तुसी? देखी हुई है जी। अच्छा, ये दोनों जो एक दूजे ने फिल्म दे विच डंगर ते डूमना कहंदे ने, वो कह रहे ने इस बाई ट्रेलर च कि डंगर एंड डूमना इज बैक, सो इस जोड़ी का कितना इंतजार है, क्योंकि बहुत लंबे समय बाद जोड़ी फिल्मों च देखने मिलेगी सानू? फिल्म च बहुत इंतजार है जी, क्योंकि पहला भी देखे जिस हिसाब नाल हसी मजाक उस हिसाब नाल इहदा भी इंतजार है, क्योंकि इस च नवा करैक्टर तूता भी बड़ा होया, तो तैनूं भी देखना सी। इस वारी जैस्मिन बाजवा जी दी भी एंट्री होई है, वो देखना जी। अच्छा, फिर जिहड़ी असीं कॉमेडी जदों असीं फिल्म दे विच ट्रेलर देखिया, कॉमेडी दे पंच तां लग रहे ने, प्लस नीरू बाजवा जी दी एक्टिंग किद्दां दी लग रही है? द मोस्ट पॉपुलर एक्टर, दैट एक्ट इज द बेस्ट, द हीरो इज द मोस्ट पॉपुलर इन इंडियन पंजाबी इंडस्ट्रीज एंड बॉलीवुड, काफ़ी अच्छा करैक्टर है मैम दा। लगभग सारे सुने हुए हैं। 27 जून में देखने जाओगे फिल्म है जट एंड जूलियट 3? जावे। सो ये जी जट एंड जूलियट 3 दे पब्लिक रिएक्शंस, पब्लिक रिव्यू और ट्रेलर कितना तो लग गया है ये थानू पब्लिक ने दस ही दिता है। म्यूजिक बहुत वधिया ट्रेलर दे विच, एक्टिंग ओबियसली बहुत सोहनी होने वाली है, कॉमेडी तो होएगी। हुण वेट रहेगा 27 जून में कि जट एंड जूलियट पार्ट 3 अपने पार्ट 1 एंड पार्ट 2 वांगू साडी उम्मीदां ते खरी उतरेगी कि नहीं। देखते रहो पंजाब प्लस टीवी। सत श्री अकाल।